अब इसके अंदर दो ऑप्शन है ठीक करने के। तो प्रॉब्लम तो हमारी फाइंड हो चुकी है। स्पीकर को टेस्ट कैसे करना है दोस्तों, आप नज़दीक से देखिए बिल्कुल क्लियर तरीके से। तो अब दोस्तों हम आपको बता दें कि इसकी ओपनिंग कैसे होगी, जो कि आगे से बिल्कुल पतला और बिल्कुल फ्लैट है, जैसा कि आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसकी कैबिनेट भी दोस्तों कहीं से ख़राब नहीं हुई है। इसकी जो चिपसेट है वो क्वालकॉम के द्वारा पावर्ड है, फुल्ली मैग्नेटिक कंट्रोल के साथ में आता है। नॉइज़ कंपनी का टच इनेबल नेक बैंड है। इसके एक साइड के स्पीकर में आवाज़ आती है और एक साइड के स्पीकर में आवाज़ नहीं आती। प्यारे साथियों, आप सभी को हमारी तरफ से प्रेम पूर्वक नमस्कार और हमारे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही उपयोगी नॉलेजफुल टॉपिक के बारे में। हमारे पास एक नेक बैंड है नॉइज़ कंपनी का। आप नेक बैंड देख सकते हैं, नॉइज़ कंपनी का टच इनेबल नेक बैंड है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम हमारी है कि वन साइड साउंड कम और वन साइड साउंड नॉट कम, यानी कि इसके एक साइड के स्पीकर में आवाज़ आती है और एक साइड के स्पीकर में आवाज़ नहीं आती है। दोस्तों, आप सभी हमारे व्यूअर्स भाइयों के लिए, हमारे सब्सक्राइबर भाइयों के लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी होने वाली है। दोस्तों, आजकल हर घर में नेक बैंड यूज़ होते हैं। हमारे ज़्यादातर व्यूअर्स नेक बैंड यूज करते हैं। दोस्तों, जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम आपको बताने वाले हैं, ये प्रॉब्लम हर नेक बैंड में आती है। इस वीडियो में हम आपको सबसे पहले इस नेक बैंड के बारे में कुछ फीचर्स बताएंगे, फिर हम आपको इसकी ओपनिंग बताएंगे, इसको ओपन कैसे किया जाता है। इसके बाद में हम आपको इसकी प्रॉब्लम कैसे ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट देख लिया तो आप अपनी किसी भी नेक बैंड को, चाहे वो नेक बैंड आपकी किसी भी कंपनी की हो, आप उसको ईजिली रिपेयर कर सकते हैं और उसका फॉल्ट के बारे में ईजिली जान सकते हैं। तो दोस्तों, हम आपको सबसे पहले इसके फीचर्स के बारे में बता देते हैं। दोस्तों, सबसे पहला इसका जो फीचर्स है, जो इसका मेन फीचर है कि टच इनेबल नेक बैंड है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं एन लिखा हुआ, यहाँ पे ये इसका टच पॉइंट है, ठीक है। दूसरा, इसके अलावा इसमें आप देखिए सी टाइप पोर्ट है हमारा चार्जिंग के लिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ब्लूटूथ वर्जन 5 के साथ में ये आता है। इसके अंदर नॉइज़ कैंसिलेशन का फंक्शन भी होता है, यानी कि जो इसकी साउंड सुनेंगे, जो इसके द्वारा बात करेंगे, तो आपको इसके अंदर क्रिस्टल क्लियर आवाज़ मिलने वाली है। आवाज़ के मामले में आपको बहुत अच्छा अनुभव मिलने वाला है, ठीक है। इसकी जो चिपसेट है वो क्वालकॉम के द्वारा पावर्ड है। IPX5 की इसके अंदर वाटर रेजिस्टेंस है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ये फुल्ली मैग्नेटिक कंट्रोल के साथ में आता है। दोस्तों, जैसे ही आप इसके स्पीकर अलग करेंगे तो हमारा नेक बैंड ऑन हो जाता है, और जैसे ही आप इनको टच करेंगे आपस में तो दोस्तों हमारा नेक बैंड स्टैंड बाई मोड में, ऑफ मोड में चला जाता है। दोस्तों, ये तो थी बातें इसकी फीचर्स की। अब हम चलते हैं दोस्तों इसकी ओपनिंग के बारे में। किसी भी ब्लूटूथ नेक बैंड को आप कैसे ओपन करेंगे, उसका ओपन का प्रॉपर तरीका क्या है। दोस्तों, आज का ये वीडियो आप कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर जो भी हम आपको टिप्स बताएंगे, जो भी ट्रिक्स बताएंगे, इसको ओपनिंग, इसको सही करने का तरीका, दोस्तों वो सभी आप जो हमारे सब्सक्राइबर भाई हैं, हमारे चैनल पर जो भी भाई विजिट करते हैं, तो उन सब के लिए आज की वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है। दोस्तों, इस तरह के टेक्निकल ट्रिक्स वाले वीडियो हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। अगर आप सभी इस तरह के वीडियो पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक के बारे में, टेक्नोलॉजी के बारे में, या कोई भी रिपेयर के बारे में अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है, तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अब दोस्तों हम आपको बता दें कि इसकी ओपनिंग कैसे होगी। दोस्तों, किसी भी ब्लूटूथ नेक बैंड को आप ओपन करने के लिए जिसका कैबिनेट, इसका बॉडी पार्ट्स है, यहाँ पे आप देखेंगे एक जॉइंट्स होता है। आपको इस जॉइंट्स के द्वारा इस नेक बैंड की जो बॉडी है इसको आपको ओपन करना है। ओपन करेंगे तभी आप इसको सही कर पाएंगे। तो ओपन करने का तरीका हमको प्रॉपर आना चाहिए। देखिए, हर नेक बैंड में जो ये पैकिंग होती है, ये कंपनी के अनुसार, क्वालिटी के अनुसार अलग अलग तरह की पैकिंग होती है। अगर आप लोकल नेक बैंड देखेंगे तो उसके अंदर केवल लॉक होते हैं यहाँ पे, जो कि आप इजीली नाखून के द्वारा भी या किसी भी नॉर्मल ओपनर के द्वारा भी आप उनको इजीली खोल सकते हैं। लेकिन दोस्तों, जितने भी आप ब्रांडेड नेक बैंड में जाएंगे, वन प्लस हुआ, ठीक है, रियलमी हुआ, या आपका जैसे नॉइज़ हुआ, या किसी भी अदर बोट्स कंपनी के जो भी अच्छी क्वालिटी के हैवी नेक बैंड आते हैं, जो ओरिजिनल नेक बैंड आते हैं, उनके अंदर जो इसकी पैकिंग होती है बहुत ही हैवी पैकिंग होती है, यानी कि अच्छी क्वालिटी की पैकिंग होती है, जिसको आपको प्रॉपर ओपन करने का तरीका आपको आना चाहिए। तो दोस्तों, किसी भी ब्लूटूथ नेक बैंड को खोलने के लिए हमारे पास कुछ कॉमन चीज़ें होना ज़रूरी है। जैसा कि आप देखेंगे, हमारे पास सबसे पहला जो होगा, इसका एक केमिकल आता है दोस्तों, फाल्कॉन 530 के नाम से। फाल्कॉन 530 आप इजीली मार्केट से ले सकते हैं, ऑनलाइन भी ले सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत अच्छा इलेक्ट्रॉनिक क्लीनर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसके अब कई फ़ायदे होते हैं, इसके ऊपर हम डिटेल से आपको एक वीडियो बना के देंगे कि इसके क्या क्या यूज हैं, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं।
दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम इसके जॉइंट्स पे स्प्रे कर देंगे इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। इस साइड आवाज़ नहीं आ रही है, इसलिए हम इसी के ऊपर स्प्रे करेंगे, ठीक है। अब स्प्रे करने के बाद में आपको कम से कम 30 सेकेंड या 1 मिनट के लिए आपको वेट कर लेना है। या आपके पास अगर कोई ग्लू रिमूवर केमिकल हो तो आप वो भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर लोग अपने अपनी सुविधा के अनुसार कोई भी केमिकल आप आराम से इसमें यूज कर सकते हैं। दोस्तों फाल्कन 530 अप्लाई करने के बाद में आप इस पर क्या करेंगे, आपके पास अगर कोई SMD है, इस तरह का कोई हॉट गन या हीट एयर गन, ठीक है, ब्लोअर आपके पास है, तो आप उसमें हीट नॉर्मल करके 200-250 की हीट करके आप इस तरीके से इसकी बॉडी पे, ठीक है, हल्का हल्का इस तरीके से हैंडल को मूव करते हुए इसको आप हल्का हल्का हीट अप कर लेंगे, ठीक है। हीट आपको ज़्यादा नहीं रखनी है, ज़्यादा हीट रखेंगे तो इसकी बॉडी मेल्ट हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके से आप इसको हल्का हल्का हीट कर लें। ये आपको हम इसका ओपनिंग का प्रॉपर तरीका बता रहे दोस्तों, ठीक है। इस तरीके से पहले आप इस पर फाल्कन अप्लाई कर देंगे ताकि इसके जो अंदर का जो ग्लू है वो हल्का सा लूज हो। उसके बाद आप इसको हल्का हल्का बॉडी को आप हीट कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। जैसे आप इसको हीट कर लेंगे, हीट करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इस तरीके का जो आगे से फ्लैट हो ऐसे तरीके का ओपनर आपको यूज कर लेना है, ठीक है। ये देखिए आप कुछ ओपनर हम आपको दिखा रहे हैं, ऐसा ओपनर भी आप यूज कर सकते हैं, आगे से फ्लैट होना चाहिए। इसके अलावा आप ऐसा ओपनर भी यूज कर सकते हैं जो आगे से फ्लैट हो, ठीक है। और दोस्तों कुछ इस तरह का ओपनर भी आप इसमें यूज कर सकते हैं जो कि आगे से बिल्कुल पतला और बिल्कुल फ्लैट है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। इसका फ़ायदा ये है कि ये इसके जो जॉइंट्स हैं इसके अंदर ईजिली इंसर्ट हो सकता है और ओपन करने में हमको बहुत ही सुविधा हो जाती है, ठीक है। जो इसके ये जॉइंट्स आप देख रहे हैं, इस जॉइंट्स के अंदर आपको ये ओपनर इंसर्ट कर लेना है दोस्तों। ब्रांडेड नेक बैंड को खोलने में थोड़ी सी उनकी फिनिशिंग ज़रूर ख़राब हो जाती है, लेकिन जब हमारा नेक बैंड ख़राब होता है तो दोस्तों हमको खोलना पड़ता ही है। ये देखिए इस तरीके से आप ओपनर को यूज कीजिए। ये देखिए दोस्तों हमने ओपनर को इसके जॉइंट्स में इंसर्ट कर दिया है। इस तरीके से आपको ओपनर को हल्का हल्का स्लाइड करना है, ठीक है दोस्तों। जैसे आप इसके अंदर ओपनर इंसर्ट कर देंगे, ओपनर इंसर्ट करने के बाद आपको दोबारा से इस पर फाल्कन जो स्प्रे है हमारा दोबारा से करना है ताकि जो केमिकल है हमारा अंदर इसमें इंसर्ट हो सके और जॉइंट थोड़े से लूज हो सकें। आपको शुरू में थोड़ी सी इसमें टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन हम प्रॉपर तरीके से इसको ओपन करेंगे, ठीक है। ये देखिए अब दोस्तों ये इसमें हल्का सा गैप क्रिएट करने के बाद में आप इस तरह का ओपनर इसमें यूज कीजिए, ठीक है। जैसे इसमें हल्का सा गैप क्रिएट हो जाए, आप इस तरह का थोड़ा सा हैवी जो ओपनर है वो आप इसमें यूज करेंगे और आप इसको ऐसे लेफ्ट राइट इस तरीके से इसको आप ओपनर को मूव करेंगे, लेफ्ट राइट। देखिए दोस्तों हमारे इसमें गैप क्रिएट हो रहा है। इसमें आपको जोर ज़्यादा नहीं लगाना है, इजीली कीजिए आप, इसमें जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, ठीक है। ये देखिए आप इधर से भी आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों। आप इसमें फाल्कन का बार बार यूज करें ताकि जॉइंट्स के जो है गम है इसका वो इजीली लूज हो सके। इसके बाद में फिर आप इसको हल्का हल्का इस तरीके से हीटअप कर लेंगे, ठीक है। थोड़े जॉइंट आप इसके खोलते जाएंगे और हल्का हल्का इसकी बॉडी को आप हीट करते जाएंगे। ये देखिए आप हमारा आधा पोर्शन इसका ओपन हो चुका है, ठीक है। तो आपको इसके अंदर ओपनर को लगा के इस तरीके से आराम से इस तरीके से इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ये देखिए फाल्कन हमने इसमें अप्लाई कर दिया। उसके बाद हम इसकी बॉडी को दोबारा थोड़ा हीट करेंगे ताकि जो इसके लॉक है वो इजीली ओपन हो सके। इसको दोस्तों आप ज़बरदस्ती खोलने का प्रयास ना करें। अगर ज़बरदस्ती इसमें थोड़ा सा आप जोर लगा खोलेंगे तो इसकी जो बॉडी ज़्यादा डैमेज हो जाएगी, ठीक है। इसमें आप नॉर्मल फिनिशिंग तो इसकी ख़राब होती है, लेकिन दोस्तों अगर आप तरीके से खोलेंगे तो बिल्कुल आराम से ओपन होगा। देखिए दोस्तों आपके सामने हमने इसको बिल्कुल ईजी ओपन कर लिया है। आप देख सकते हैं हमने इसकी कैबिनेट भी दोस्तों कहीं से ख़राब नहीं हुई है। इसके जो जॉइंट्स हैं ये लॉक देखिए आप, ये देखिए दोस्तों इसके जो ये जॉइंट्स है बॉडी के ये भी बिल्कुल सेफ़ हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको ओपन कीजिए। ये दोस्तों इसके ऊपर क्वेलकम लिखा हुआ है, तो क्वेलकम के द्वारा ये चिपसेट इसका बनाया हुआ है, ठीक है। इसलिए इसको हम पावर्ड बाई क्वेलकम कहते हैं, ठीक है। आप दोस्तों इसकी ओपनिंग के बारे में सीख चुके हैं और इसके जो मेन फीचर्स हैं उसके बारे में भी आप जान चुके हैं। अब दोस्तों हम इसके फॉल्ट के बारे में बात करने वाले हैं। जो इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम इसके अंदर ये आ रही है, एक स्पीकर में आवाज़ आ रही है और एक स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है। ये प्रॉब्लम
लगभग हर नेक बैंड में आती है। कभी इसको ऐसे बैंड करेंगे तो आवाज़ आ जाती है, कभी नहीं आती है। इस तरह की नेक बैंड में प्रॉब्लम बहुत आती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि जो एक साइड आवाज़ नहीं आ रही है उससे मेन कारण क्या हो सकते हैं। दोस्तों अगर आप वीडियो में अभी तक रुके हुए हैं दोस्तों, अब ये वीडियो आपको पूरी देखकर ही जाना है, क्योंकि अब जो मेन बातें हैं वो काम की बातें आने वाली हैं। ठीक है, क्या है देखिए दोस्तों, जब भी हमारे कोई नेक बैंड में आवाज़ नहीं आती है, ठीक है, आवाज़ का आउटपुट हमारे पीसीबी के द्वारा होता है और हमारे स्पीकर्स में आवाज़ आती है। ठीक है, यानी कि यहाँ से और यहाँ तक जो इसके अंदर वायर होते हैं, वायर के द्वारा हमारी ऑडियो सप्लाई होती है। ठीक है, तो क्या होता है, जो हमारी साउंड बनती है स्पीकर्स में, वायर के द्वारा यहाँ पे स्पीकर में साउंड आती है। ठीक है, इतना आप समझ गए। अब ब्लूटूथ नेक बैंड में एक साइड आवाज़ नहीं आती है तो इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्या क्या फॉल्ट हो सकते हैं। दोस्तों हो सकता है स्पीकर में यहाँ पे तार हटा हुआ हो। ठीक है दोस्तों, हो सकता है हमारे जो नीचे मदरबोर्ड इसकी जो पीसीबी है, ये वाली जो मेन कंट्रोलर पीसीबी है इसकी, ठीक है, जो ये मेन फंक्शन पीसीबी है इसकी ये वाली, हो सकता है इसके अंदर यहाँ से तार हटा हो, या हो सकता है हमारा ये वायर बीच में से कहीं से ब्रेक हो गया हो, ओपन हो गया हो। ठीक है, इतना आप समझ रहे हैं। एक नॉर्मल व्यूवर्स के लिए, टेक्नीशियन भाई तो इस बात को समझ ही रहे होंगे, हमारे एक नॉर्मल व्यूवर्स के लिए भी हम ये बात समझाना चाह रहे हैं। अगर आप अननोन है, बिल्कुल टेक्निकल नहीं है, तो भी ये वीडियो आपके लिए दोस्तों बहुत ही यूजफुल है और बहुत ही इससे आपको लाभ मिलने वाला है। ठीक है दोस्तों, देखिए ये वायर हमारा यहाँ पे आ रहा है और इसको हम देख लेंगे कि इसमें हमारा वायर कहाँ पे जा रहा है पीसीबी के अंदर। ठीक है दोस्तों, आप नज़दीक से देखिए बिल्कुल क्लियर तरीके से, जो हमारा स्पीकर का ये वायर है पीसीबी में बिल्कुल सोल्डर्ड है। अब हमको क्या करना है दोस्तों, अब हम इसमें यूज करेंगे मल्टीमीटर का। आप भी दोस्तों एक मल्टीमीटर जरूर परचेज कर लें। जितने भी कोई डिवाइस हमारे चेक करने होते हैं तो इसके द्वारा आप इजीली चेक कर सकते हैं। घर के अंदर आप एसी वोल्टेज को भी इससे चेक कर सकते हैं। ठीक है, और अपने जो डिवाइसेज हैं, गैजेट्स हैं, उनकी भी टेस्टिंग इनके द्वारा होती है। ठीक है, तो एक मल्टीमीटर आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आपके पास एक SMD, हॉट गन भी बोलते हैं, हीट गन भी बोलते हैं, ठीक है, हीट एयर ब्लोअर भी बोलते हैं, ये भी आपके पास होना चाहिए। आपको मल्टीमीटर पे सबसे पहले क्या कर लेना है, जो हमारा कंटिन्यूटी मोड पे, बीप मोड पे आपको कर लेना है। ठीक है, कंटिन्यूटी मोड का मतलब ये है, अगर कोई डिवाइस हमारा वहाँ पे संपर्क है, कंटिन्यूटी आ रही है, तो ये हमारा बीप करेगा, आवाज़ बीप करेगी। ठीक है, अच्छा जी। अब दोस्तों हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको ये देखना है जो हमारे पीसीबी के वायर है यहाँ तक जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। स्पीकर को टेस्ट कैसे करना है, स्पीकर को आपको टेस्ट करना है, इसके अंदर वैल्यू आनी चाहिए। इसके अंदर 8 ओम, 10 ओम, 15 ओम, 20 ओम, ठीक है, और 25 ओम, 30 ओम तक भी, 35 ओम तक भी इसमें वैल्यू आती है। यानी कि जब आप स्पीकर टेस्ट करेंगे तो स्पीकर में वैल्यू आनी चाहिए, बिल्कुल नील नहीं आना चाहिए, जैसे कि ओपन लोड आ रहा है, जैसे OL आ रहा है, ऐसे नहीं आना चाहिए। स्पीकर को जब आप टेस्ट करेंगे तो इसमें मल्टीमीटर के अंदर आपको वैल्यू आनी चाहिए। ठीक है, बिल्कुल जीरो नहीं आना चाहिए। ठीक है, जीरो आएगा तो भी गलत है, और बिल्कुल नील भी नहीं आना चाहिए। यानी कि अगर नील इम्पीडेंस आता है, कोई भी इम्पीडेंस हम लगा रहे हैं, ओपन लोड आ रहा है, तो मतलब हमारा टर्न ऑफ वायर कहीं ना कहीं से हमारा जो कॉइल है वो हमारा ओपन हो चुका है। तो दोस्तों इस स्पीकर को चेक करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पीसीबी में जो इसके वायर है इनको हम चेक करेंगे इस तरीके से। सबसे पहले आप जो है दोस्तों इनके ऊपर जो ये इंसुलेट लगा हुआ है, जो गम लगा हुआ है, ग्लू लगा हुआ है, इसको आप क्लियर कर लेंगे। तो दोस्तों अब इसकी जो सबसे मेन समझने वाली बात ये है, अब हम इसका चेक करेंगे कि इसका स्पीकर खराब है या वायर कहीं से ओपन है। ठीक है, तो आप इस पीसीबी के अंदर यहीं पे चेक कर सकते हैं। 2 वायर जो स्पीकर के यहाँ पे आ रहे हैं, इन पे आप जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ बीप आनी चाहिए, स्पीकर का जो ओम है, इम्पीडेंस है, वो आना चाहिए। ठीक है, 15-20 ओम जो भी आता है वो आना चाहिए। अब नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये हुआ कि हो सकता है हमारा स्पीकर खराब हो सकता है हमारा कोई सा एक वायर खराब हो। दोस्तों उसके लिए आपको स्पीकर का जो यहाँ से ये हिस्सा खोल लेना है। ठीक है, अगर ये टाइट हो तो इस पर भी आप फाल्कॉन यूज कर सकते हैं, इसके भी जॉइंट्स कई बार टाइट आते हैं, तो आप इसको भी फाल्कॉन यूज करके थोड़ा हीटअप करके आराम से इजीली खोल सकते हैं। टाइम ना लगे इसलिए दोस्तों हमने इसको ओपन कर लिया है। ठीक है दोस्तों, देखिए इसमें जो 2 वायर आ रहे हैं हमारे, इनको आप कलर के द्वारा पहचान सकते हैं, एक रेड कलर है, एक गोल्डन कलर है। रेड कलर के वायर की यहाँ पे नीचे जो हमारा पीसीबी के अंदर जो वायर आ रहा है, रेड कलर पे कंटिन्यूटी आनी चाहिए। ठीक है, और गोल्डन कलर पे कंटिन्यूटी आनी चाहिए। सबसे पहले हम स्पीकर को चेक कर लेते हैं, स्पीकर पे हमारा ओम इम्पीडेंस पूरा इस पे जो ओम आना चाहिए वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं मल्टीमीटर में 16.7 आ रही है, यानी कि हमारा स्पीकर ओके है। स्पीकर के अंदर कभी भी ये जो वैल्यू जीरो नहीं आनी चाहिए। अगर जीरो आ रही तो इसका मतलब जो हमारे वायर का टर्न्स है
वो कहीं ना कहीं आपस में भिड़ गया, आपस में शॉर्ट हो गया है, ठीक है। और बिल्कुल नील भी नहीं आना चाहिए। जैसे ओपन लोड आ रहा है, इस टच कर रहे हैं, अगर ओपन लोड ही आ रहा है तो हमारा यानी कि स्पीकर की कॉइल कहीं ना कहीं से हमारी ओपन हो गई है, ब्रेक हो गई है, ठीक है। तो आप स्पीकर की टेस्टिंग समझ गए हैं। स्पीकर को चेक करने के लिए जैसे आप दोनों पॉइंट पर टच करेंगे, स्पीकर पे 2 पॉइंट होते हैं हमारे, यहाँ पे आप चेक करेंगे, जैसे ही आप इस पर टच करेंगे मल्टीमीटर पे हमारा इम्पीडेंस का आ जाएगा, ठीक है। यानी कि स्पीकर तो हमारा ओके है, इतना तो हमें पता लग गया, ठीक है। तो इसके बाद में हम जैसे रेड कलर के ऊपर हमारा मल्टीमीटर की एक प्रोप रख लेंगे, रेड कलर को चेक करेंगे पहले हम रेड कलर वाले वायर को, ठीक है। हमने एक प्रोप रख ली है यहाँ पे, एक प्रोप हम रखेंगे दोस्तों नीचे पीसीबी पे। दोस्तों हमने नीचे पीसीबी पे भी रेड कलर पे रख लिए और यहाँ पे भी रेड कलर पे रख लिए, तो हमारे यहाँ पे कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, यानी कि रेड कलर का वायर हमारा ओपन है, ठीक है। अब हम दूसरे वायर को चेक करेंगे, जो गोल्डन कलर का हमारा वायर है, इसको हम चेक करेंगे कि ये हमारा पीसीबी तक जा रहा है कि नहीं जा रहा है। ये हमने मल्टीमीटर की एक प्रोप गोल्डन कलर के वायर पे रख ली है और दूसरी प्रोप हम यहाँ पे नीचे गोल्डन कलर पे रखेंगे। देखिए आप मल्टीमीटर में कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब कि गोल्डन कलर का वायर हमारा प्रॉपर यहाँ से यहाँ कनेक्ट है, ठीक है, इस हिस्से से यहाँ पे कनेक्ट है। अब हमारा जो रेड कलर का वायर है ये हमारा कहीं ना कहीं से इसमें ब्रोकन हुआ है, तो प्रॉब्लम तो हमारी फाइंड हो चुकी है, ठीक है। तो दोस्तों अब इसके अंदर 2 ऑप्शन है ठीक करने के, ठीक है। एक तो आप क्या करेंगे, मार्केट से कोई भी ईयरफोन खरीद के इस पे आप ईयरफोन का अगले का हिस्सा कट करके यहाँ पे सीधा ज्वाइंट कर सकते हैं इसको हटा के। लेकिन दोस्तों उसमें क्या होगा, आपकी जो आवाज़ की क्वालिटी है, जो इसमें कंपनी के अच्छे हैवी स्पीकर आते हैं, ये आपकी क्वालिटी इसमें ख़राब हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा तरीका ये है कि आप इस वायर को डायग्नोस करें, इस वायर को आप डायग्नोस करेंगे कि ये वायर हमारा कहाँ से ब्रेक हुआ है, कहाँ से ओपन हुआ है। दोस्तों ज़्यादातर हैंडसेट में, ज़्यादातर ब्लूटूथ हैंडसेट में हमने यही देखा है कि या तो यहाँ से आपको ब्रेक मिलेगा इस हिस्से से, ठीक है, या फिर आपको जो नीचे यहाँ पे पीसीबी साइड में जो ये हिस्सा है यहाँ पे आपको ब्रेक मिलेगा। ज़्यादातर केस में दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की साइड में यहाँ पे ब्रेक मिलता है, क्योंकि नेक बैंड को हम ऐसे यूज करते हैं, ठीक है, नेक बैंड को आप ऐसे यूज करते हैं, तो ये वायर हमारा बार बार ऐसे मूव होता है और जो यहाँ पे इसके वायर है वो आपके ओपन हो जाते हैं, ब्रेक हो जाते हैं। तो इस कारण से दोस्तों जो हमारी वन साइड नो साउंड की प्रॉब्लम आती है, ठीक है, तो वन साइड जो नो साउंड की प्रॉब्लम आपने जाना इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा दोस्तों? अगर आपके पास भी ऐसी कोई नेक बैंड है उसके अंदर एक साइड आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस वीडियो को देख के आप अपनी नेक बैंड इजीली रिपेयर कर सकते हैं। आपने इसके सारे फीचर्स जाने, स्पीकर की टेस्टिंग जानी, कैसे इसको ओपन करते हैं, वो आपने कंप्लीट इस वीडियो में जाना। तो दोस्तों ऐसे कुछ ना कुछ बढ़िया बढ़िया यूजफुल आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो हम लाते रहेंगे हमेशा इस चैनल पर। चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। और हमारे वीडियो से अगर आप कुछ भी आपको अच्छा सीखने को मिले तो हमारे वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के पास आप शेयर करें। कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। आपके लाइक का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है, आपका लाइक आता है तो हमें मोटिवेशन मिलता है। आपके लिए बढ़िया बढ़िया वीडियो लाने की हम कोशिश करते रहते हैं दोस्तों। वीडियो बहुत ही मेहनत से आप लोगों के लिए बनाई जाती है और वीडियो के अंदर बिल्कुल हम अनुभव के आधार पर जो टेस्टेड फॉल्ट होते हैं वही वीडियो आपको देते हैं दोस्तों। ऐसे कोई भी हवाई बातों में आपको हम कोई भी वीडियो ला के नहीं देते हैं। अब ऐसी कोई नेक बैंड होगी तो आपके मन में ये बात क्लियर हो चुकी है कि अगर एक साइड आवाज़ नहीं आ रही तो हम वायर को चेक करेंगे, स्पीकर को चेक करेंगे, ठीक है। बैंड पे से हम यहाँ देखेंगे कि यहाँ से तो ख़राब नहीं है, ठीक है। अब बैंड पे से अगर ख़राब है तो आप इस वायर को यहाँ से कटर के द्वारा यहाँ से कट कर लेंगे और इसके जो 2 वायर निकलेंगे उनको आपको डायरेक्ट यहाँ पे अंदर यहाँ सोल्डरिंग कर देनी है। आपकी आवाज़ की जो प्रॉब्लम है 100% सोल्यूशन हो जाएगा उसमें। तो इसके अलावा इसमें ज़्यादातर कोई बड़ा फॉल्ट नहीं आता है, ठीक है। स्पीकर बहुत कम ख़राब होते हैं, ज़्यादातर वायर की कंटिन्यूटी ही ख़राब होती है। तो दोस्तों हमने जो इसका रेड वायर पे जो कंटिन्यूटी नहीं आ रही थी, हमें जहाँ तक अंदाज़ा था जो ये बैंड पे हम आपको बता रहे थे यहाँ से, तो यहीं से इसका वायर ओपन था, ठीक है। हमने रेड वायर को यहाँ से हटाया और इस वायर को हमने जैसे ही आगे की साइड से खींचा, ठीक है, तो हमको इसका ब्रेकेज पॉइंट नज़र आ गया दोस्तों। ये इसका रेड वायर अब आया है, ठीक है, जो ये रेड वायर है। अब हम इस पर क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक नया वायर ज्वाइंट कर देंगे। हमको ये पूरा हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यहाँ से पूरा जो इसका ये सिस्टम है, ये पूरे जो इसमें ग्लू वगैरह लगा के चिपका रखा है, ये हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम इसका जो ये रेड वायर है, ठीक है, इस रेड वायर पे हम सोल्डरिंग कर लेते हैं, फिर हम आपको चेक करवाते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं हुई। दोस्तों यहाँ पर वायर जोड़ने के लिए, यहाँ से यहाँ पीसीबी पे वायर जोड़ने के लिए हम किसी भी ख़राब जो कोई हमारी नेक बैंड होगी, ठीक है, उसका जो आगे का जो वायर होगा, हमारे स्पीकर का जो वायर है, इसके अंदर जो हमारे ये इंसुलेटेड वायर होते हैं दोस्तों,
हम ये वायर यूज करेंगे। ठीक है, इस वायर को हम इस पे सोल्डरिंग करके यहाँ पीसीबी पे ज्वाइंट करेंगे। हमें दोस्तों इसमें शॉर्ट रूप में ये रिपेयर हो जाएगा हमारा। इसके लिए हमको पूरा इसको खोलना नहीं पड़ा, निकालना नहीं पड़ा, पूरा कट नहीं करना पड़ा। ठीक है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर वायर ज्वाइंट कर दिया है। ये देखिए, हमने इधर से वायर खींच के यहाँ पे वायर ज्वाइंट करके यहाँ पीसीबी में वायर लगा दिया है, यानी कि यहाँ ज्वाइंट से वायर खराब था। अब हम आपको दोस्तों स्पीकर की कंटिन्यूटी यहाँ पीसीबी में चेक करवा देते हैं एक बार मल्टीमीटर के द्वारा, ताकि हमें क्लियर हो जाए कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्यूशन हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, ये देखिए आप मल्टीमीटर पे चेक कीजिए। ये देखिए इन दोनों इस वायर पे हमारी कंटिन्यूटी आ चुकी है, यानी कि दोस्तों हमारा ये जो पोर्शन है, जो ये वाला पार्ट है हमारा, बिल्कुल ओके हो चुका है। अब हमारी जो साउंड है वो बिल्कुल 100% आएगी। तो दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो, इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने को मिला हो, तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं आप सभी से एक और नए टेक्निकल वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।